दोस्तों आज हमारी मशीन है सीविंग सिलेंडर की सील कट गई भाई। सीविंग सिलेंडर तो खोलते हैं यहाँ से, अब इसकी सील डाल लेंगे भाई। ये रहा पाइप फ्रिज, बाहर ले जा रहे हैं भाई दूसरी मशीन में सीविंग सिलेंडर को लगाने। और भाई इधर छतरियों का कपड़ा सिला जा रहा है भाई। ये कपड़ा सिला जा रहा है भाई। भाई ये पकड़ा जा, ये लगा दिया जेसीबी के पॉकेट में भाई। यहाँ से इसमें पाइप फ्रिज लगाएंगे और खोल लेंगे भाई। भाई वो तो रहा रेते से भरा हुआ। जेसीबी से लगा दी भाई, इसमें पॉकेट में फंसा रहे और फिर इसे पाइप फ्रिज से खोल लेंगे भाई।